मौसम के बदलाव के चलते लोगों की सेहत पर भारी असर पड़ रहा है। दिन में तेज धूप और सुबह शाम की ठंड से खांसी, जुकाम, वायरल फीवर का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। घर घर वायरल फीवर के मरीज बढ़ रहे हैं। रोजाना सरकारी व निजी अस्पतालों में मरीज पहुंच रहे हैं। पिछले एक पखवाड़े के दौरान अस्पतालों के आउटडोर में इन मरीजों की संख्या लगभग 40% से लेकर 50% तक बढ़ गई है। वहीं डॉक्टर जोगेश गुर्जर से बात करने पर उन्होंने बताया कि इस वायरल से बचने के लिए सुबह शाम गर्म पानी का उपयोग करें एवं समय पर चेकअप कराएं और दवाई गोलियां लें, जिससे इस वायरल फीवर से बचा जा सके। बीमारियों से रिलेटेड जैसे वायरल बुखार है, गैस्ट्रोएंटेरिटिस भी हो रहा है किस पेशेंट को। बहुत ज़्यादा संख्या भी कुछ दिनों से बढ़ी है। इसका मेन कारण है अभी थोड़ा सा दिन में गर्मी का मौसम रहता है, रात में थोड़ी ठंड ज़्यादा है। तो विशेषकर ठंड से थोड़ा सा सुबह शाम की से बचाव रखें। और वायरल बुखार है, करीबन 5 से 7 दिन तो फीवर सबसाइड होने में लगता है। और कफ रिलेटेड इश्यूज थोड़े ज़्यादा आ रहे हैं अभी, लगभग 15 से 20 दिन में खांसी रिजॉल्व हो रही है पेशेंट्स की। यही पेशेंट अभी बयानसीसी पे ज़्यादा है। बचाव कैसे किया जाए? बचाव के लिए वही है, थोड़ा ठंड से बचाव रखें सुबह शाम वाली से, और तरल पदार्थ पिए, और जो भी ठंडे पे हैं उनसे थोड़ा सा अवॉइड करें, और दूषित खाना लें।